हाय एवरीवन। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ उज्जयी प्राणायाम। उज्जयी प्राणायाम करने के क्या फायदे होंगे, पहले ये जानना अति आवश्यक है। अगर आपको खराटे आते हैं, आपकी बीवी या आपके हस्बैंड खराटों से बड़े परेशान हैं, रात को आप सो नहीं पाते या सोने नहीं देते हैं, तो ये उज्जयी प्राणायाम आपके लिए बहुत लाभदायक है। दूसरी चीज़, अगर आपको टॉन्सिल की समस्या है, कुछ भी खाते ही यहाँ गले में इन्फेक्शन हो जाता है, तो ये उज्जयी प्राणायाम आपके लिए बहुत लाभदायक है। तीसरा जो सबसे मेन फायदा है, जिनको भी थायराइड है वो थायराइड को यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। हमारे गले में 6 ग्रंथियाँ होती हैं, 6 ग्लैंड्स, उसमें से थायराइड भी एक ग्रंथि है। जब आप इस उज्जयी प्राणायाम को करेंगे तो मैं बता रहा हूँ आपकी गोलियाँ छूट जाएंगी। मुझे खुद को भी थायराइड थी, 2005 में हुई थी, और 12-13 साल से मैं गोलियाँ खा ही नहीं रहा, सिर्फ ये उज्जयी प्राणायाम करता हूँ। उज्जयी प्राणायाम करने से मतलब कोई वार्म अप की ज़रूरत नहीं, बड़ा सिंपल है। कई तरीके होते हैं उज्जयी प्राणायाम करने के, ठीक है। मैं आपको बड़ा सरल तरीका बताऊंगा। तो मैंने आपको अभी ना 3 फायदे बताए हैं मेन। फायदे तो इसके बहुत हैं। तो अब मैं आपको उज्जयी प्राणायाम बताने जा रहा हूँ कि उज्जयी प्राणायाम कैसे किया जाता है। बड़ा ध्यान से कीजिएगा और बड़ा इजीली कर लेंगे, मतलब बहुत इजीली है, बहुत इजी। कैसे? अपनी जीभ को हम ऊपर लगाएंगे, बिल्कुल यहाँ ऊपर ऐसे लगा के हमने स्नोरिंग इन करना है, खराटा अंदर लेना है, एंड स्नोरिंग आउट करना है, खराटा बाहर छोड़ना है। आपने किसी व्यक्ति को खराटे लेते हुए देखा होगा ना, वो जैसे खराटा अंदर लेता है और फिर खराटा छोड़ता है, बस ऐसे करना है। एक बार मैं करके दिखाता हूँ आपको और फिर स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा इसको करना कैसे है। मैंने खराटा लिया और मैंने खराटा छोड़ा। जब खराटा पूरा ले लिया तो वहाँ पे 5 सेकंड आप होल्ड कीजिए, 5 से 10 सेकंड। और अगर 5 से 10 सेकंड करके आप ऐसे कर पाएँ तो और बहुत बढ़िया है, और फिर खराटा छोड़ दें। एक बार मैं और करके दिखाता हूँ ऐसे ही। और साउंड ना गले से आना चाहिए, गले से साउंड आना चाहिए। जब आपका गले से साउंड आएगा ना, यहाँ की सारी यही तो ग्लैंड जो है आपके एक्टिवेट होंगी ना यहाँ से, तो गले से साउंड करना है। कैसे? देखो, जितना लंबा इन कर सकते हो उतना लंबा ज़्यादा आप आउट कर सकते हो, जितना आपकी स्टेमिना के ऊपर बात है। अब इसको बिल्कुल स्टार्टिंग से, बहुतों को दिक्कत आएगी, गले से एकदम से साउंड नहीं निकलेगा, तो आपको करना क्या है, थोड़ा थोड़ा ऐसे करके देखें। ऐसे एक बार गले से ऐसे कीजिए, ऐसे करोगे ना, फिर हल्का हल्के इसका जोर से ले जाएं ऐसे। ये इनका है, स्नोरिंग इनका। अब बाहर करने के लिए, आउट करने के लिए क्या,
ऐसे करो। देखो, जब मैं बाहर करता हूँ तो गला फूलता है, और जब मैं अंदर करता हूँ तो गला सिकुड़ता है। ठीक है, ये छोटा छोटा करोगे ना, प्रैक्टिस अपने आप हो जाएगी, एक बार में नहीं होगी। इसके लिए कोई आपको वार्म अप की ज़रूरत नहीं है, किसी भी वक्त आप इसको कर सकते हो, इसका कोई टाइम नहीं है। सबसे बड़ी बात, आप इसको करो मैक्सिमम टू मैक्सिमम। दिन में वैसे तो 4-5 बार कर लोगे, मतलब 4-5 बार इन 4-5 बार आउट, ऐसे कर लोगे बहुत है। ज़्यादा करते हो आपकी मर्जी। खराटे बिल्कुल ख़त्म, खराटा ही नहीं आएगा। टॉन्सिलाइटिस, ये टॉन्सिल यहाँ से, ये सब खत्म। डॉक्टर ने मेरे ऑपरेशन बोल दिए थे यहाँ से। अचार खाता था, बिल्कुल टच करता था, तभी यहाँ पे टॉन्सिलाइटिस। ठीक है, थायराइड गोली बंद, न्यूमरकाजोल खाता था 10 mg, वो बंद। मेरी खुद की बीती हुई चीज़ें हैं, वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है, इसको करें और इसका फ़ायदा उठाएं। अगर आपको कोई और सपोर्ट की रिक्वायर्ड है तो आप कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट डाल सकते हैं। और आप सबसे एक रिक्वेस्ट और है, देखिए, अगर आप अपने खराटे छोड़ते हैं, अपने थायराइड ठीक करते हैं, तो दूसरों को भी ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करने के लिए बोलें। ऐसे वीडियोज़ मैं हर वीकली बेसिस पे डालता रहूँगा। आप भी फ़ायदा लें और औरों को भी फ़ायदा हो। थैंक यू वेरी मच।